हंसो मत, तुम्हें क्या लगता है ये मैंने किया? नहीं, ये कमाल था साउंड इफेक्ट का। यकीन नहीं हो रहा है तो फिर से सुनो। तो भाई इस तरह के अलग अलग साउंड इफेक्ट तुम भी अपने वीडियो में यूज कर सकते हो। बताता हूँ कैसे, बट उससे पहले वीडियो को सेव करके पेज को फॉलो कर लेना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। तो इसके लिए तुमको आ जाना है इस वाले वेबसाइट पर, जहाँ पे तुमको बहुत सारे डिफरेंट टाइप के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री में, जिसको तुम एक क्लिक में यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो। तो जाओ अभी जाके ट्राई करो। बाकी ऐसी और वीडियोस के लिए भाई पेज को फॉलो कर लेना, और अगर यूट्यूब में देख रहे हो तो सब्सक्राइब।